तो एक गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो स्वागत है आज के हमारे नए ब्लॉग में। तो आज एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़, वो मैं आपको बताता हूँ। क्या पहली गुड न्यूज़ बताता हूँ आपको। आज हम जा रहे हैं दिल्ली। दिल्ली किस लिए जा रहे हैं? दिल्ली जा रहे हैं अपना गेमिंग हेडफोन लेने। और बैड न्यूज़ ये है, वो मैं आपको अब दिखाता हूँ। बैड न्यूज़ ये है कि भाई जो हमारा एक कीबोर्ड है नया वाला, अच्छा कीबोर्ड था, लेकिन पता नहीं क्या हुआ इसमें। जब बी दबाते हैं तो एंटर दबता है, अगर एंटर दबाते हैं तो बी और एंटर एक साथ दबता है। इसकी कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है। टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसको छेड़ना मत और इसको लिया और साथ ही साथ बदलवा के ले जाओ। हमने सोचा अब दिल्ली इस कीबोर्ड को बदलवाने थोड़ी ना ले जाएंगे, तो हमने हेडफोन नहीं लिया था, तो वो हेडफोन भी आज हम लेके आएंगे। कीबोर्ड को मैं अब पैक करता हूँ, बिल्कुल जैसे आया था वैसा पैक करना है। और हमारे इस वाले OnePlus की स्मार्ट टीवी वाले में डब्बा, तो इसे निकालती चलो। तो हम आ चुके हैं अपने दिल्ली नेहरू प्लेस और हमने अपना बिल कटवा लिया। मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या करवाया। मैंने अपना वो पहला वाला कीबोर्ड नहीं लिया, मैंने लिया है एंटी स्पोर्ट्स का मैकेनिकल कीबोर्ड और जेब्रासोनिक का गेमिंग माउस। तो कीबोर्ड अपना 2000 का, माउस है अपना 500 रुपए का। तो ये सब हमने अब ले लिए हैं और हम इनकी अब चेकिंग करवाते हैं। ये रहा हमारा बिल। अब हमने इनकी सबकी चेकिंग कर ली, सब चक्कास चल रहे, तो हम इनकी पैकिंग करवा के निकलते हैं। हमने लिया है अपना गेमिंग हेडफोन जो कॉस्मो वाइट का है। ये रही दुकान है इनकी, देख लेना पॉज करके। तो ये रहा अपना कॉस्मो वाइट का। तो हम अपने घर आ चुके हैं। ये रहा हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड एंटी स्पोर्ट का MK3400 Pro। तो देख सकते हैं हमारा ब्लू स्विच के साथ आता है। ये रहा इसके अंदर 2 कार्ड हैं। ये रहा अपना मैकेनिकल कीबोर्ड, तो देख सकते हो क्या ही लग रहा है। और इसकी आवाज़ तो एकदम खतरनाक है और ब्रेडेड केबल है, एकदम बढ़िया केबल। ये रहा अपना जेब्रासोनिक का माउस, तो देख सकते हो किस इस तरह का। और पैकिंग इसकी एक नंबर है, इसका बॉक्स एक नंबर है। तो इसको भी खोल लेते हैं। ये रहा अपना माउस, बिल्कुल हल्का और एकदम स्मूथ है। और इसकी भी केबल, और इसमें 7 स्विच, और इसकी केबल जो है ब्रेडेड केबल है, मतलब बढ़िया केबल एक नंबर। ये रहा हमारा गेमिंग हेडफोन कॉस्मो वाइट ओबरॉन 7.8GB गेमिंग। तो देख सकते हो एक नंबर हेडफोन है। इस हेडफोन की प्राइस 2000 रुपये है, ये भी 2000 का आता है। और ये यार एक नंबर हेडफोन है, देखने में को क्या बताऊं, मैंने देख लिया, मैं आपको दिखाता हूं। तो देख सकते हो क्या ही एकदम अलग ही हेडफोन है। A few moments later. तो देख सकते हो भाई हमने अपना ये लगा लिया है, अपना मैकेनिकल कीबोर्ड ब्लू स्विचों के साथ है, जिसमें आवाज एकदम मस्त आती है। सुनाओ आपको आवाज कैसी आवाज है इसकी, देख लो। पहले कुछ ऐसा है, देखो कुछ ऐसा है भाई। और इसमें कलर आपको भाई 5 कलर है, पिंक है, ये पर्पल, रेड, येलो। इसमें कुछ दिवाली वाले ज़्यादा फील आती है, जो दिवाली की फील होती है ना, या दिवाली में चलते हैं ना, इस तरह के। तो इसमें थीम है 12 तरह के, इसमें लाइटिंग शो जो भी है भाई 12 तरह का है इसमें भाई। लेकिन मैं इसमें एक ही चीज़ रखता हूँ, और उससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जो है ये, इससे क्या होता है, FN को दबाकर ये वाला दबाओगे तो इससे लाइट की ब्राइटनेस कम और लो होगी, और इससे ना आपका ये, इससे लाइट की स्पीड कम होगी और इससे कम होगी और इससे बढ़ेगी। तो देख सकते हो इस तरह का हमारा की मैकेनिकल कीबोर्ड है। और ये रहा अपना माउस भी भाई एक नंबर है। इसमें यहाँ RGB है, ये RGB का, जेब्रासोनिक में भी RGB चलती रहती है, ब्लू, रेड, हर तरह की इसमें RGB, और एक आपकी RGB यहाँ मिलेगी। और भाई माउस चलाने में बिल्कुल स्मूथ है भाई, देख सकते हो आपको भाई एक नंबर। मैंने ऐसा गेम खेल कर देखा है, एक नंबर गेम चलते हैं इसमें भाई, एक नंबर गेम। और इसकी मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। तो उसके लिए पहले मैं अपना एक टाइपिंग वाला रैपिड टाइपिंग खोल लेता हूँ। तो ये रही अपनी, इससे मैं आपकी एक आवाज़ सुनाऊंगा। आपको ये कीबोर्ड की आवाज़ कैसी लगी वो बताना। अब हम इसमें फ्री फायर खेलेंगे, जिससे हम आपको माउस की भी परफॉर्मेंस बता सकें। तो आपको मैं स्क्रीन पे जाके दिखाऊंगा डायरेक्ट, तो आपको जही पता पड़ेगा। तो देख सकते हैं हमने अपना गेम चालू कर लिया है, वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और मैं एक शॉट इसका भी डाल दूँगा, इस वाले का। मैं उस पर ये खेलना नहीं आता, मतलब प्रो नहीं हूँ मैं कीबोर्ड पे, मेरे को अभी ढंग से नहीं आता, बहुत ही अलग फीलिंग आती है, खेला ही नहीं जाता उसमें।
सही आ रहा है मेरे को। जिस हिसाब से लेकर खेलना भी नहीं आता उस हिसाब से मैं बहुत अच्छा खेल पा रहा हूँ। उस तरीके से मैं बहुत अच्छा खेल पा रहा हूँ। तो देख सकते हो भाई मूवमेंट तो एक नंबर है। अपने कंप्यूटर के FPS आते हैं भाई, अपने 60 के FPS आते हैं। मैं तो 40 सोच रहा था, 60 भी बहुत अच्छे FPS है। देख सकते हैं भाई कैसा ही मारा है मैंने इसको। अभी तक तंगड़ी बंदी सब तोड़ देंगे। आजा नुबड़े। तो मेरा गेम प्ले बहुत ठीक था। A few moments later. नेक्स्ट प्रोडक्ट है अपना ये गेमिंग हेडफोन। मैं दिखाता हूँ आपको भाई। आजा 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 आजा। ये अपना गेमिंग हेडफोन। अब बोलोगे भाई इसमें गेमिंग क्या है? इसमें 8GB वो हम दिखाएंगे चला के। और ये इसका माइक का पोर्ट है, देख सकते हो आप। तो इसको मैं आपको पहले बता देता हूँ ये कनेक्ट कैसे होएगा माइक से। इसमें बता देता हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। तो हम आपको एक खजाना दिखाते हैं इसके साथ मिला क्या था। ये रहा हमारा एक माइक और ये इसकी एक ऑक्स केबल। ये इसी के साथ आई है फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए। अगर फ़ोन से चलाना चाहो तो ये फ़ोन से भी चल सकता है आराम से। मैं ये रहा वॉल्यूम अप कम ज़्यादा करने का इसमें वो है रोलर का, देख सकते हो इसमें वॉल्यूम। और इसमें 2 बटन और दिए गए हैं। वो है इसमें एक बटन लाइट का। अगर आपको लाइट चाहिए हेडफोन में तो उसको एक बार प्रेस करना, लाइट आ जाएगी। अगर बंद करनी है तो बंद भी हो जाएगी। और इसमें एक माइक का ऑन हो, इसमें स्विच करोगे तो माइक ऑन हो जाएगा और स्विच अप डाउन करोगे तो माइक इसका काम करना बंद कर देगा। और इसकी ऐसी ये ब्रिडेड केबल है, एकदम बहुत मजबूत केबल। टेक्निकल भाषा में बताओ एक अच्छी केबल। और इसका अच्छा सा USB जो लगेगा हमारे पीसी में। हेडफोन का निशान है ना, हेडफोन का निशान इसके बराबर वाले बॉक्स में लगेगा। और ये माइक का निशान है तो इसके बराबर वाले में माइक का लगेगा। तो समझ रहे हो ऐसा काम होता है इसमें। और ये अपना पीसी, इसकी वीडियो आ गई है तो देख ली होगी आपने। नहीं देखी तो मेरे चैनल में मिल जाएगी आपको, तो वहाँ जाकर देख लेना। तो इसको कनेक्ट करते हैं। तो कनेक्ट कर लेते हैं इसको पहले। तो हमने अपना गेमिंग हेडफोन कनेक्ट कर लिया है पीसी से। पूरा अपना वहाँ से वायर जा रही है, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से आ रही है। तो आपको यहाँ का चक्कर बता देता हूँ। ये रहा आपका वॉल्यूम का, अप डाउन करोगे इससे आवाज़ कम तेज होएगी इधर से ही। और इधर से एक ऑक्स का पोर्ट दिया गया है, लाइट का बटन, ये लाइट का स्विच है और ये माइक का स्विच है। तो माइक का भी ऑन है, लाइट का मैं बता देता हूँ। जैसे इसमें एक लाइट जल रही है तो इसको दबाओगे तो इससे बंद हो जाएगी और इसको दोबारा दबाओगे तो इसी से चल जाएगी। तो ये रहा अपना माइक के साथ हेडफोन। लुक देख सकते हो 8GB वाली लुक है इसके अंदर। इसका लोगो में भी 8GB है और इसके अंदर भी 8GB है। तो देख सकते हो क्या ये हेडफोन है, डिटैचेबल माइक है इसका। और ये रहा इसका माइक भी बहुत अच्छा है, कैसे भी एडजस्ट कर सकते हो आप इसको। ये रहा कॉस्मो वाइट का हेडफोन है भाई, ओवरऑन कॉस्मो वाइट 7.8GB गेमिंग हेडसेट। तो ये इसके कुछ वो है, मैं इसको स्क्रीनशॉट डाल दूंगा तो अपने आप पढ़ लेना, वही मुझको इतना ज्ञान देना नहीं आता। और ये एडजस्ट होता है और इसके जो पुशन है बहुत ही सॉफ्ट है भाई। और इसकी 8GB तो वाह क्या ही बोलूँ मैं, क्या ही बोलूँ मैं इसकी 8GB के लिए। अपने आप बदलती रहती हैं भाई।
और पिस्टन सॉफ्ट है इसके, और इसके ऊपर हेड के ऊपर है, ये भी बहुत सॉफ्ट है, और इसका हेड घूम जाता है ये, और इसको अपने साइज के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। और दिखाता हूँ पहनने के बाद ये कैसा लगता है। तो देख सकते हो भाई, ये रहा मेरा हेडफोन। तो बताना कैसा लग रहा है, कुछ ऐसा दिख रहा है साइड प्रोफाइल। तो देख सकते हो ये रहा माइक, इसको हम अपने आप एडजस्ट कर सकते हैं। दिखाता हूँ मैं आपको, देखो ये वाला ऐसे कर लिया, ऐसे और ऐसे, और नहीं चाहिए तो उसको हटा भी सकते हैं, यहाँ से हट जाता है, ये हट जाता है यहाँ से। और देख सकते हैं भाई क्या ही हेडफोन है, इसकी साउंड की क्वालिटी भाई बहुत ही अच्छी है, और एक नंबर हेडफोन है। भारी भी नहीं है इतना, कितनी देर पहन सकते हैं भाई, गेमिंग करनी, एडिटिंग करनी, जब तक पहनना है। और बहुत ही सॉफ्ट है भाई, इसके पता ही नहीं, पहनने के बाद तो बाहर की आवाज़ बहुत कम हो जाती है और पता ही नहीं लगता बाहर क्या चल रहा है। और जब इसमें कुछ सुनते हैं या कुछ काम कर रहे होते हैं तो बाहर की आवाज़ बिल्कुल आनी बंद हो जाती है। तो ये वॉइस ओवर अब इसी हेडफोन के माइक से किया जा रहा है। तो देख सकते हो कैसी आवाज आ रही है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और बताना हमारा कीबोर्ड कैसा है, माउस कैसा है, और अपना ये हेडफोन भी बताना जरूर कैसा हेडफोन है। तो देख सकते हैं लुक तो इसकी बहुत अच्छी है, इसकी तुम्हारी क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसका पुशन बहुत अच्छे, हैवी नहीं है ज्यादा भाई। गेमिंग हेडफोन लोगे तो बिल्कुल हैवी क्या, एकदम एडजस्टेबल है, एकदम कंफर्ट वाला है, तो आप इसको ले सकते हो भाई। तो यार इस वीडियो को मेरे को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।